हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? तो आज की इस वीडियो में हम एल का साउंड करने जा रहे हैं। तो अल्फाबेट एल का साउंड होता है ल ल ल ल। एल फॉर लीफ, एल फॉर लॉयन, एल फॉर लोटस एंड एल फॉर लिप्स। तो अल्फाबेट एल का साउंड होता है ल। अब रूल ये होता है कि एल अगर सिंगल हो या डबल हो, उसका साउंड हमेशा ल ही आएगा। एल का साउंड कभी भी साइलेंट नहीं होता। यहाँ पर भी जैसे हमने ये वर्ड्स लिखे हैं, फॉर एग्जाम्पल हेल, बेल, वेल, हिल, इन सब में एल का साउंड ल ही आ रहा है। तो इसको और क्लियर करने के लिए हम आज एक स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एल का साउंड इसमें हमें फोकस करना है, ध्यान देना है एल की साउंड पे। स्टोरी का नाम है लकी लायन। Lucky Lion loves to sleep on the leaves. Lucky Lion loves to sleep on the leaves. A little mouse leaps on the lion. The lion looks at the mouse. The mouse runs away. The lion gets caught in a hunter's net. He roars loudly. The mouse helps him. The lion says thank you. They become friends. तो कैसी लगी स्टोरी? अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। राधे राधे।